मैं फोड़ूंगा फिर एक कुशान फोड़ेगा। सबसे पहली बात तो हम एसिड और मेटल को रिएक्ट करवा रहे हैं। अब मैं यहाँ पे देखो क्या होता है, हम हर चीज़ नहीं बता सकते आपको। मैं बताता हूँ, एक बार मैंने क्लास में ना हाइड्रोजन बॉम्ब बना के दिखाया बच्चों को बोतल के अंदर, और मेरी गलती ये होगी कि मैंने सारे उनको इंग्रेडिएंट्स बता दिए। अब उसने घर जाके उसे क्या कर लिया, अपनी बालकनी में ट्राई। और कमाल की बात बताऊँ, वीडियो बना के भेज रहा है मेरे को। अगले दिन उसकी मम्मी आ गई मेरे पास, कह रही क्या धमाके करवा रहे हो। ने इसके अंदर एक चीज़ ली है, उस चीज़ का मैं नाम नहीं बता रहा आपको, वो एसिड है मान लो, क्या है। और उसके साथ हमने एक मेटल ले लिया। क्या ले लिया? आसान भाषा में कहें तो यहाँ पे कौन सी गैस इकट्ठी हो रही है? हाइड्रोजन गैस। कौन सी गैस? और हाइड्रोजन गैस कौन से साउंड से जलती है? पॉप साउंड से। हमें ये देखना है, बस फर्क ये है कि जब हम लैब में करते हैं तो हाइड्रोजन बहुत कम होती है, बोलो, तो पॉप की आवाज़ आती है। हमारे पास बहुत सारे हाइड्रोजन होगी तो पॉपा की आवाज़ आएगी बच्चों। हमने हाइड्रोजन से पहले एक दो बैलून वहाँ फुला के रखे हुए हैं, तो जैसे कि अब जैसे कैसे पता है हाइड्रोजन है? क्योंकि हाइड्रोजन का बैलून हवा में उड़ता है, बोलो। तो बच्चों अब हम हाइड्रोजन में आग लगाएंगे। क्या लगाएंगे? और बच्चों इसके लिए हम एक बहुत सेफ्टी यंत्र बना के लाए हैं। हमने इसके एंड में कागज लगा दिया है और इसके भी एंड में क्या लगा दिया है? कागज। भाई सेफ्टी सबसे जरूरी होती है। और हम इसको ऐसे करके फोड़ेंगे, ठीक है बच्चों? भाई ऊपर जाओ। एक मैं फोड़ूंगा फिर एक कुशान फोड़ेगा, ठीक है? ओबे फोड़ दे। और इस बार धागे में मत मारना। मैंने बोला था हाइड्रोजन कम हो तो पॉप आवाज आती है। नहीं बेटा, इसलिए तो मैंने आपको बताया नहीं कि उसके अंदर और क्या है। तुम तो मशाल तो बुझा दो। इसका से बुझा। मान लो आपने दिवाली पे कोई क्रैकर्स जलाए, बम जलाए, तो होता क्या है, आप ना एक गोला बम लो, यू नो गोला बम? गोले बम के ना रस्सी खोल दो, उसके अंदर से एक डब्बी मिलेगी, उसमें मसाला होगा। उस मसाले को ना ऐसे खोल के फैला दो और उसमें आग लगाओ। क्या होगा? ऐसा होगा, ऐसे बस एक लाइट निकलेगी अनार की तरह, एग्जैक्टली। आवाज़ नहीं आएगी। लेकिन जब हम उसके ऊपर क्या लगा देते हैं? रस्सी, धागा लगा देते हैं, तो उस चीज़ को जलने की जगह नहीं मिलती और वो एकदम से ऐसे फैलती है, जिसकी वजह से आसपास की एयर क्या हो जाती है? वाइब्रेट, डिस्प्लेस, वाइब्रेट, जिसकी वजह से क्या आती है? आवाज़। तो हाइड्रोजन पॉप साउंड क्यों करती है, ये बहुत कम बच्चे समझ पाते हैं। वो ये तो रट्टा मार लेते हैं कि हाइड्रोजन गैस जलने पे कौन सी आवाज़ आती है? पॉप। लेकिन क्यों आती है? कारण क्या है? क्योंकि जब हाइड्रोजन बर्न होगी तो वो इतनी ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू की होती है, इतनी ज़्यादा जल्दी जलती है कि वो आसपास की एयर को क्या कर देती है? डिस्प्लेस, और फिर ये कौन सी आवाज़ क्रिएट करती है? पॉप साउंड। बात समझ में आई? अब एक नॉलेज और ले लो। डेली लाइफ में बहुत सारे गुब्बारे मिलते हैं मार्केट में बच्चों को, जो हवा में उड़ रहे होते हैं, बोलो। और बहुत सारे केसेस में वो लोग झूठ बोलते हैं ये बेच के कि वो हीलियम है। क्या है? हीलियम के गुब्बारे भी हवा में उड़ते हैं, हाइड्रोजन के भी हवा में उड़ते हैं। तो इसलिए पूरा रिस्क है कि वो कौन सा बैलून है? हाइड्रोजन। और छोटे बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। आप कारण समझते हैं, बोलो बच्चों। छोटी सी स्पार्क के पास चला गया, खासकर ये बैलून ज़्यादातर कहाँ मिल रहे होते हैं? मेलों में, किसी जगहों पे, ढाबे के पास बच्चा गुब्बारा लेके चला गया तंदूर के पास, बोलो बेटा। छोटा ही तो बच्चा है। और वहाँ पर डोरेमोन वाले आते हैं बने हुए, पॉकीमोन वाले आते हैं बने हुए, बोलो। बच्चा चारिज़ार्ड बन जाएगा। यू नो चारिज़ार्ड? ऐसे मुंह से आग निकालता है वो। तो